लगभग हर बाइक में एक समस्या सबसे ज़्यादा रहती है, वो है चैन नॉइज़ की समस्या। जो चैन की जो आवाज़ होती है दोस्तों, वो आती रहती है, चाहे हम बाइक की चैन टाइट करवा लें या फिर उसमें ऑयल ग्रीसिंग वगैरह सब कुछ करवा लें, फिर भी दोस्तों जो चैन नॉइज़ होती है ना, वो नहीं जाती है, यानी कड़ कड़ वो करती रहती है, जैसे कि इस बाइक में भी आ रही है। एक बार आपको मैं सुना देता हूँ। तो देख रहे हो दोस्तों, ये जो आवाज़ है अब ये कैसे ठीक होगी। तो आपको सिंपल क्या करना है कि जो बीच में जो शाफ्ट का हिस्सा देख रहे हैं ना, यहाँ पर आपको दोस्तों CI 140 नंबर यूज़ करना है, जो कि टेम्पो का गेयर ऑयल होता है ऑटो रिक्शा का। इसमें दोस्तों आपको मोबिल यूज़ नहीं करना है, आपको क्या करना है, यहाँ पर लगाना है CI को, और आपको क्या करना है, हाथ से ऐसा करके अंदर दबा देना है इसको। ये देखिए, ऐसे अंदर दबाएंगे तो ये अंदर चला जाएगा, और दूसरी साइड आपको ऐसे